welcome to all aboard. Let's get start with today's session. In today's class, we'll be talking about some news. Also, we'll discuss whatever homework I gave you in the previous session. So let's start with today's session. At the first thing that I want to tell you is, if you have not subscribed to our channel, do subscribe it. Also, you can download our app. Live RBI classes are going on there. तो आप उनको भी ज्वाइन कर सकते हो. नेक्स्ट थिंग दैट आई वांट टू ऐड इज, अगर सेशन पसंद आ रहा हो तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कर देना. एंड द अदर थिंग इज, लेट्स टेक अप दिस क्वेश्चन. गुड इवनिंग सुमित. सो आई गिव यू दिस क्वेश्चन. आई टोल्ड यू दैट द स्कीम, आई डिडंट टेल यू द एग्जैक्ट नेम ऑफ द स्कीम, बट जस्ट अ हिंट ऑफ इट दैट द स्कीम वॉज इंट्रोड्यूस्ड बाई मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट. एंड ऑल्सो द स्कीम इज बेसिकली फोकस्ड एट एल्डरली पीपल. गुड इवनिंग रिशिका. सो दिस वॉज, दिस इज एन अम्ब्रेला स्कीम, दैट इज वॉट आई टोल्ड यू. एंड आई ऑल्सो गेव यू थ्री ऑप्शन. यू हैव टू सिलेक्ट विच ऑफ द फॉलोइंग स्कीम इज और आर अ पार्ट अंडर योर द स्कीम दैट आई एम टॉकिंग अबाउट इन द क्वेश्चन. So when two of you have given the answer, one thing I want to request you all is ki jinko bhi answer pata ho, at least andaza bhi ho, at least you can comment in the comment section below. Yes, all of the above schemes which I have written over there, they are a part of Atal Vyoh Abhyuday Yojana, which was started in the year 2021. And that means scheme for integrated program for senior citizens, state action plan for senior citizens, as well as Rashtriya Vyoshri Yojana, all these are under your Atal Vyoh Abhyuday Yojana. So you have to remember what is Atal Vyoh Abhyuday Yojana. You have to remember all the three schemes that are under that. Someday we will definitely discuss all the three schemes, but as of now, ye Atal Vyoh Abhyuday Yojana kab start hui thi? It started in the year 2021, and all the three schemes which I have written over there, they are a part of this. One thing I also want to add over here is, ऑलमोस्ट जितनी भी सीनियर सिटीजन से रिलेटेड स्कीम थी वो इस अम्ब्रेला स्कीम के अंदर आ गई है. देर आर क्लोज टू 6 or 7 स्कीम्स जो कि योर सीनियर सिटीजन रिलेटेड थी. ऑल दैम आर बींग मर्ज अंडर योर अटल व्यो अभ्योदय योजना. नेक्स्ट थिंग NSTI, which I asked you, NSTI Plus. What is NSTI Plus? So basically NSTI stands for National Skill Training Institute Plus. It is basically there to enable Odisha's young cadre, जो ओडिशा के जो यंग पॉपुलेशन है, दे वॉन्ट कि उनको स्किल ट्रेनिंग प्रोवाइड की जा सके. फॉर दैट दिस इनिशिएटिव वॉज बींग लॉन्च NSTI प्लस. एंड लास्ट क्वेश्चन विच आई आस्ड यू वॉज अबाउट द event that was organized by your Ministry of Jal Shakti, that was specifically focusing at providing awareness regarding water heritage and all that stuff. So it is being provided by your kaun sa event tha, it was Jal Itihas Utsav. Remember this. To utsav ka naam kya tha? Jal Itihas Utsav. I hope you will be able to remember this as well. Okay, next question is, who released the dynamic groundwater resource assessment report? Could you please tell me isme se kaun hai jo release kar sakta hai? I am not asking you who has prepared, I am asking you who has released. So the report has been released by Central Government Board, Water Board. Is it Ministry of Jal Shakti? Is it Central Groundwater Authority? Is it A and B or all of the above? What do you think could be the correct answer? Okay, Sumit is saying D, Khushi is saying D, somebody else. So basically, Ministry of Jal Shakti was the only one that has, released this report, but definitely this report is prepared by Central Groundwater Board as well as states and their respective the union territories. Un sab ne obviously data contribute kiya hai. This is not the first time that this report has been published. This was previously published in the year 1980 for the first time in the year 1995. To ye report jo hai regular bhi nahi hai, but yes, it was published previously as well. To aap dekh sakte ho, sometimes
with a gap of 4 years, sometimes with a gap of two years, this report has been released. तो ईयरली रिपोर्ट भी नहीं है, दैट इज़ वॉट आई वॉन्ट टू एम्फसाइज. एम क्या है? ऑब्वियसली कोई भी रिपोर्ट है रिगार्डिंग योर ग्राउंड वाटर रिसोर्सेज, तो क्या ही एम करेगी कि हम कितना रिजुविनेट कर पा रहे हैं. अब बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट ग्राउंड वाटर, किसी के माइंड में एक गवर्नमेंट स्कीम आ रही है विच इज़ स्पेसिफिकली रिलेटेड टू रिजुविनेशन ऑफ योर ग्राउंड वाटर रिसोर्सेज ओनली. किसी को वो स्कीम याद है? वी हैव ऑलरेडी यू नो स्टडीड दैट स्कीम इन आर प्रीवियस सेशन. कुछ तो याद आ रहा होगा, ग्राउंड वाटर रिचार्जिंग रिजुविनेशन से रिलेटेड देयर इज अ स्कीम, अटल जी के नाम पे वो स्कीम है. अब याद आ रहा होगा, उनके बर्थडे वाले दिन ही उसको लाया गया था. रिजुविनेशन वर्ड का मतलब होता है रिप्लेनिश करना, उसको ठीक करना या फिर उसको रिवाइव करना, दोबारा से जिंदा करना. यस, वेरी गुड ऋषिका, इट इज अटल भूजल योजना. तो जब भी आपको ग्राउंड वाटर के बारे में याद आए तो अटल भूजल योजना को जरूर याद कर लेना. वॉट एवर वी हैव स्टडीड इन द अटल भूजल योजना इज इम्पॉर्टेंट. रिजुविनेशन वर्ड से नहीं था वो, इट वॉज दिस अटल भूजल योजना. ओके, नेक्स्ट थिंग, वॉट आर द की हाईलाइट्स ऑफ द रिपोर्ट? ऑब्वियसली रिपोर्ट है तो उसमें कुछ बात तो लिखी होगी. सो द रिपोर्ट सजेस्टेड, रिपोर्ट हैज एक्चुअली असेस्ड 6,553 यूनिट्स. तो मतलब 6,553 वाटर बॉडीज वर बीइंग असेस्ड. आउट ऑफ दैट इट सेड दैट अप्रॉक्सीमेटली 11.23% वर लेबल्ड एज ओवर एक्सप्लॉयटेड. दैट मीन्स वहाँ पर जो एक्सप्लॉयटेशन का लेवल है इट इज़ बियॉन्ड रिप्लेनिशमेंट. Next thing is that yes, this has certainly decreased. Earlier this number was more, now it is less also because of the government initiatives like your Atal Bhujal Yojana, one of the initiative. Hi, keep going. Next thing, other key highlights regarding this are groundwater recharge has increased. This is what the report suggests. क्योंकि जो ग्राउंड वाटर रिचार्ज बड़ा है, कितना बड़ा है, इट इज़ सेट दैट इट इज़ 11.48 BCM. यू नीड नॉट रिमेंबर दिस, बट इतना याद रख लेना, ग्राउंड वाटर रिचार्ज हैज सर्टनली इंक्रीज्ड. तो ये आप अटल भूजल योजना के अगर इम्पैक्ट में भी लिखना हो, यू कैन राइट दैट कि इस इनिशिएटिव का, गवर्नमेंट इनिशिएटिव का क्या इम्पैक्ट हुआ है. इट हैज़ हेल्प इन इंक्रीजिंग द ग्राउंड वाटर रिचार्ज. अदर थिंग इज ग्राउंड वाटर एक्सट्रैक्शन हैज़ ऑल्सो इंक्रीज्ड. ईयरली एक्सट्रैक्शन इंक्रीज हैज़ बीन सीन. सो दिस इज वन थिंग दैट नीड्स टू बी केप्ट इन चेक. एंड द लास्ट थिंग इज रिडक्शन इन ग्राउंड वाटर एक्सट्रैक्शन लेवल. दैट सिंपली मीन्स दैट द करंट लेवल ऑलमोस्ट 59.23% ऑफ आर ग्राउंड वाटर जो टोटल वाटर सोर्सेज से है, उसमें से हम 59% के करीब जो वाटर लेकर आ रहे हैं वो कहाँ से लेकर आ रहे हैं? वी आर ब्रिंगिंग इट फ्रॉम आर ग्राउंड वाटर सोर्सेज. नेक्स्ट थिंग, तो रिलीज किसने किया है? इट इज़ योर अटल इट इज़ योर मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति. रिमेंबर दिस, रिलीज इस बॉडी ने किया है. नेक्स्ट थिंग, गवर्नमेंट हैज़ इंक्रीज्ड टारगेटेड सब्सिडी फ्रॉम ₹200 to ₹ अंडर योर प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना. वी हैव डिस्कस दिस यू नो इंक्रीज वाइल वी वर रिवाइजिंग आर उज्ज्वला योजना. यू हैव टू टेल मी बिकॉज क्या हो रहा है अभी, दिस इज़ द मंथ ऑफ दिसंबर, सो यू नो एवरी मिनिस्ट्री इज़ नाउ डूइंग द ईयर एंड रिव्यू. तो एवरी नाउ एंड देन इन योर PIB सेक्शन कभी भूजल के बारे में आता है, कभी उज्ज्वला के बारे में आता है. सो यू हैव टू टेल मी, अर्लियर यू नो द सब्सिडी वॉज ₹200 पर सिलेंडर विच इज़ 14.2 kg सिलेंडर जो नॉर्मली हमारे घरों में आता है. नाउ द सब्सिडी हैज़ बीन इंक्रीज्ड. कितनी इंक्रीज हुई है? वेरी गुड खुशी, इट इज़ 300. क्या हो गया सुमित? नेक्स्ट क्वेश्चन, नमामि गंगे प्रोग्राम इट हैज़ बीन एक्सटेंडेड अप टू 31st March. टिल विच ईयर नमामि गंगे हैज़ बीन नमामि गंगे प्रोग्राम हैज़ बीन एक्सटेंडेड? कौन से साल तक दिस प्रोग्राम हैज़ बीन एक्सटेंडेड? ओके सुमित इज सेइंग पता नहीं. एनीबडी, क्या हुआ आज बहुत स्लोली रिप्लाई कर रहे हो? वाई आर यू नॉट रिप्लाइंग यार? रिप्लाई तो कर दो, ABCD गलत ही तो होगा. कहाँ गए सारे? येस, ऑप्शन नंबर सी इज़ करेक्ट. बेसिकली यू नो, हाय दीपिका, सो नमामि गंगे प्रोग्राम हैज़ बीन एक्सटेंडेड अप टिल 2026. सो व्हेन वाज इट लॉन्च्ड? इन द ईयर 2014, एंड इट इज़ बेसिकली एम्ड एट रिजुविनेटिंग आर रिवर गंगा एज वेल एज इट्स ट्रिब्यूटरीज. तो अभी इसको रिसेंट में एक्सटेंशन मिला है अप टिल 2026.
जिस टाइम पे लॉन्च हुई थी उस टाइम पे बजट था 20,000 crore, बट नाउ वी हैव टू कीप दिस इन चेक, क्योंकि अब अगर इंक्रीज हुआ है तो डेफिनेटली यू नो इन द कमिंग बजट ईयर दिस एलोकेशन विल सर्टेनली इंक्रीज, क्योंकि आउट ऑफ दिस ऑलमोस्ट 16,000 प्लस के करीब तो बजट हैज ऑलरेडी बीन यू नो गिवन. सो वी हैव टू कीप दिस इन चेक, इसलिए डोंट फोकस ऑन दिस फिगर एज ऑफ नाउ. मिनिस्ट्री कौन सी है? जल शक्ति. इम्प्लीमेंट कौन कर रहा है? इट इज़ इम्प्लीमेंटेड बाय नेशनल मिशन फॉर क्लीन गंगा, जिसको हम शॉर्ट में NMCG भी कहते हैं, विद यू नो द रिस्पेक्टिव स्टेट्स. जैसे कि अगर गंगा वेस्ट बंगाल से जा रही है जब, तो NMCG विद वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट दे आर एक्चुअली गोइंग टू टेक केयर ऑफ दिस मिशन. नेक्स्ट थिंग, NMCG इज द इम्प्लीमेंटेशन विंग ऑफ नेशनल गंगा काउंसिल, एंड दिस नेशनल गंगा काउंसिल वॉज फॉर्म्ड इन द ईयर 2016. बेसिकली ये क्या करती है, जितने भी लॉज बनाने होते हैं, कोई भी ऑर्डर पास करना होता है, सो दैट इज वॉट इज़ बींग डन बाई योर NCG, विच इज़ हेडेड बाई योर प्राइम मिनिस्टर. तो इट इज़ बींग हेडेड बाई योर प्राइम मिनिस्टर, रिमेंबर दिस फैक्ट एज वेल. नेक्स्ट थिंग, ये इस मिशन में वॉट ऑल थिंग्स आर बींग डन. सीवेज ट्रीटमेंट इज़ बींग फोकस्ड. रिवर फ्रंट डेवलपमेंट इज़ बींग डन. बायोडाइवर्सिटी, क्योंकि हमारे गंगा में गंगा डॉल्फिन रहती है, सो यू नो दैट इज़ ऑल्सो वेरी एंडेंजर्ड स्पीशी एंड वेरी इंपॉर्टेंट फॉर बायोडाइवर्सिटी. सो उनको भी कंजर्व करने के लिए इनिशिएटिव्स आर बींग रन. नेक्स्ट थिंग, पब्लिक अवेयरनेस, गंगा ग्राम, इंडस्ट्रियल से जो एफ्लुएंट निकलते हैं दैट इज़ ऑल्सो केप्ट इन चेक. एफॉरेस्टेशन इज़ डन एंड रिवर सर्फेस क्लीनिंग, तो जो भी सर्फेस पे यू नो गंदगी होती है गंगा के, दैट इज़ ऑल्सो बींग डेल्ट इन दिस. नेक्स्ट थिंग, इम्प्लीमेंटेशन कैसे हो रहा है? सो बेसिकली यहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन के तीन लेवल्स हैं. वन इज़ योर एंट्री लेवल एक्टिविटीज़, जिसका इम्पैक्ट एकदम जल्दी से दिख जाए, दैट इज़ वॉट इज़ बींग फोकस्ड हेयर. नेक्स्ट इज़ योर मिड टर्म एक्टिविटीज़, ऐसी एक्टिविटीज़ यू नो जिसको अगले 5 साल तक करना होगा, उसके बाद रिजल्ट दिखेगा. एंड द लास्ट वन इज़ योर लॉन्ग टर्म एक्टिविटीज़, जिनको वी हैव टू डू फॉर द नेक्स्ट 10 ईयर्स. तो इसलिए यू नो एक्टिविटीज़ आर बींग डिफरेंशिएटेड अंडर 3 ब्लॉक्स, तो एंट्री लेवल, मीडियम टर्म एज वेल एज लॉन्ग टर्म. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर यू ऑल इज, वॉट सॉल्यूशन डेवलप्ड बाई इंडियन रेलवेज एम्स टू रिड्यूस एलिफेंट डेथ्स ऑन रेलवे ट्रैक्स थ्रू द यूज ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस? गैंगटेक डॉल्फिन, UP. यस, टेल मी द आंसर टू दिस. रिसेंटली यू नो वैसे तो पहले से चल रहा था, बट अर्लियर इट वॉज ओनली यूज इन अवर नॉर्थ ईस्टर्न रीजन पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर. नाउ यू नो इंडियन रेलवेज आर नाउ यूजिंग दिस टू रिड्यूस एलिफेंट डेथ्स ऑन द रेलवे ट्रैक्स थ्रू द यूज ऑफ आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी. तो ऑल दोज हु आर सेइंग ऑप्शन नंबर ए इज नॉट करेक्ट. यस, ऑप्शन नंबर ई इज करेक्ट, दैट इज योर गजराज सिस्टम. तो गुजरात सिस्टम इज द करेक्ट आंसर. नाउ व्हाट इज गुजरात सिस्टम डूइंग? इट इज एक्चुअली यूजिंग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टू चेक, अगर जैसे ही एलिफेंट ट्रैक के पास आता है, इट स्टार्ट्स बीपिंग, सो दैट यू नो रेल, टू थिंग्स कैन बी डन. वन थिंग इज एक्सीडेंट्स ऑफ ट्रेन्स कैन बी स्टॉप्ड एंड ऑल्सो एलिफेंट्स लाइफ कैन बी प्रिजर्व. सो बेसिक नाउ इट इज कवरिंग 700 kilometers, अर्लियर इट वॉज जस्ट स्पेसिफिकली देयर इन योर नॉर्थ ईस्टर्न रीजन, नाउ इट इज इट विल बी अप्लाइड ऑल थ्रू इंडिया. नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर यू ऑल इज, रिसेंटली इंटरनेशनल मैरिटाइम ऑर्गेनाइजेशन में इंडिया हैज़ बीन री इलेक्टेड फॉर द सेकेंड टर्म. यू हैव टू टेल मी इस IMO का हेडक्वार्टर्स कहाँ पे, वेयर इज इट हेडक्वार्टर्ड एट? इज इट हेडक्वार्टर्ड एट लंडन, न्यूयॉर्क, ब्रसेल्स, न्यू दिल्ली एज वेल और जेनेवा? तिरुपति, गजराज सिंपली मीन्स एलिफेंट, आई होप यू ऑल नो दैट. सो IMO इज हेडक्वार्टर्ड एट लंडन. वेरी गुड. एज फार एज दिस ऑर्गेनाइजेशन इज कंसर्न्ड, इट इज अ स्पेशलाइज्ड ऑर्गेनाइजेशन ऑफ यूनाइटेड नेशंस. इट वॉज एस्टैब्लिश्ड इन द ईयर 1948, हेडक्वार्टर्ड इन लंडन, एंड मेंबर्स कितने हैं? 175. इंडिया ने कब ज्वाइन किया था? इंडिया ज्वाइंड इट इन द ईयर 1959. एंड पर्पस क्या है? नाम से ही समझ में आ रहा है, पर्पस इज रिलेटेड टू योर मैरिटाइम ओनली, मैरिटाइम लॉज फ्रेमवर्क बनाना, दैट इज व्हाट द पर्पस इज. लास्टली, दिस IMO हैज करंटली सेड दैट इंडिया इज अमंग द लार्जेस्ट इंटरेस्ट शोअर इन इंटरनेशनल सीबॉन ट्रेड. व्हाई? बिकॉज ऑफ आर मैरिटाइम मिशन दैट वी हैव लॉन्च, बिकॉज ऑफ आर अमृतकाल मैरिटाइम इनिशिएटिव दैट इज बींग टेकन अप. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ल्ड्स फर्स्ट पोर्टेबल हॉस्पिटल, इंडिया ने वर्ल्ड का पहला पोर्टेबल हॉस्पिटल बनाया है, यू हैव टू टेल मी. आरोग्य मैत्री एड क्यूब, पोर्टेबल हॉस्पिटल का नाम है आरोग्य मैत्री एड क्यूब, यू हैव टू टेल मी ये कहाँ अनवेल हुआ था, वेयर वॉज इट इनॉग्रेटेड? पोर्टेबल आरोग्य मैत्री एड क्यूब,
something like this. So basically 72 is tarah ke cubes hai. These cubes actually have everything. थिएटर की फैसिलिटी, जो ऑपरेशन थिएटर्स होते हैं उनसे रिलेटेड सारे इक्विपमेंट्स, बेसिक मेडिसिन, ऑपरेशन के लिए जो जो भी कुछ सामान चाहिए होगा वो सब इसके अंदर है, ताकि अगर आपको कोई भी यू नो फार फ्लंग एरिया में इफ एट ऑल यू नीड सर्टेन थिंग्स, तो फटाफट एक क्यूब को उठा के वहाँ तक लेके जाया जा सकता है वाया एयर रूट. सो दैट इज़ वाई दिस वॉज इन न्यूज़. प्लीज़ रिमेंबर दिस ऑल्सो. कहाँ इनॉग्रेट किया है? वेरी गुड अमित, इट इज़ गुरुग्राम ओनली. वेरी गुड Tirupati and Sumit as well. Now, I've already discussed 72 cubes filhal ke liye hain. And this project is basically under your project Bhishma. Naam yaad rakhna, Bhishma. Bharat Health Initiative for Sahyog, Hit and Maitri, which was launched in the year February 2022. Examiner ko question tough banana hoga, to ye Arogya Maitri se nahi banayega. It will simply ask you project Bhishma is related to. So, isle yaad rakhna. Okay, next question. Which shipbuilding company delivered the largest ever survey vessel, INS Sandhya? So, largest ever survey vessel ka naam hai INS Sandhya. You have to tell me which of the following organization has developed this vessel. This vessel has been developed by, very good, it is developed by your, sorry guys, it is developed by your GRSE, which is Garden Research Shipbuilders Engineers Limited. So, option number C is correct. Next question is regarding which country recently implemented a customized one province one policy strategy for financial risk management led by their National Financial Regulatory Administration. So, kaun si aisi country hai which is you know coming up with this one nation one province one policy. No, very easy. ऐसे ज़बरदस्ती वन करने का काम किसका है, ज़बरदस्ती इकट्ठा करने का काम किसका है? Yes, it is none other than China only. China का काम ही यही है, ज़बरदस्ती law implement करो, that is what China does. So now China wants one province, one policy. China also follows one similar kind of policy for you know Hong Kong also. Could you please tell me Hong Kong के लिए जब ये policy लगाता है उसका क्या नाम है? Okay, next question. In which state, you have to tell me the name of the state, was the museum dedicated to the fallen airmen of the Allied forces during your World War II inaugurated? So, World War II mein, whatever you know, Allied Air Force men lost their lives. So, unko dedicated, there is a museum that is being inaugurated at which state? Yes, Khushi, you are correct. It is none other than at Arunachal Pradesh. Next question. We all know India pledged that India would actually reduce its GDP emission intensity by 33%. That is what India aimed at, keeping the base year at 2005. Despite 7% of our annual growth, you know, we all know that last year also we had our annual growth at 7.2. So, hum kitna grow kar rahe hain? 7.2% se. But still, our emission rose by which percent? इसमें से कितने परसेंट से आर एमिशन रोज? बाय व्हाट परसेंट आर एमिशन रोज? दो आर जीडीपी ग्रू बाय 7% अप्रोक्सीमेटली. ओके, तिरुपति इज सेइंग ऑप्शन नंबर सी, दैट इज 4%. इज दिस 4% करेक्ट, यस और नो? Amit is saying 4, yes, very good, 4% is the correct answer. Hamara GDP to badh raha hai 7% se, but hamara jo emissions hai, that is only increasing by 4%, so that is a very good indicator. Ye bola kahan gaya hai? So this is, you know, a report by the name, the third national communication to the United Nations Framework Convention on Climate Change, in which report this was being said. Now COP28 is also happening, so you know, all these news keep on going the rounds. Next thing, Fit Expo India 2023, naam se hi samajh mein aa raha hai, fitness related, there is an exhibition. You have to tell me, where was this exhibition organized? It was organized on 1st of December. Fit Expo India 2023, where was it organized? Guys, if you are liking the session, you can hit the like button. Yes,
it was in Kolkata where it was organized. So is tarah ki koi bhi agar initiative hote hai, you know, the initiatives that are related specifically to your exhibitions and all, to bas itna dhyan rakh lena where was this exhibition held and what was its aim. To aim kya hai aur exhibition kahan hui thi, that is suffice. Next thing, Dash Government and National Dairy Development Board. एक पर्टिकुलर स्टेट है उसकी गवर्नमेंट और नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड विच इज़ योर NDDB. दे हैव साइन एन अग्रीमेंट वर्थ ₹2,000 crore. बेसिकली दे वॉन्ट टू डेवलप डेयरी सेक्टर इन देयर रिस्पेक्टिव स्टेट. कुड यू प्लीज टेल मी विच इज वॉट इज द करेक्ट आंसर. सुमित इज सेइंग ऑप्शन नंबर सी, असम. Yes, Rishika, very good. It is Assam only. So basically, you know, Assam and NDDB, they are joining hands for this very initiative. They want to increase the processing of milk by 10 lakh liters. That is what their aim is. And when was this NDDB, National Dairy Development Board, found? It was found in the year 1965. Could you please tell me NDDB ka headquarter kahan hai? Where is NDDB headquartered at? Where is NDDB headquartered at? Yes, 29 lakh was the earlier amount. Now it will increase by 39 lakh. Itna yaad karne ki zarurat nahi hai, but 2-3 things that you must remember from this news is, ek to Assam, ek NDDB, ek 2000 crore and the headquarters of NDDB. Could you please tell me the headquarters? Gujarat? No. New Delhi? I guess no. No worries. Search karna, comment section mein likh dena. Now if you have any question regarding the session, you can ask me. I am just giving you 30 seconds. You can quickly ask me whatever question you want to ask regarding the session. For the PDF, you can go here, and if you are liking the session, do hit the like button. Apart from that, these are the homework questions for you. You can try and attempt these questions. We'll try to find the answer in the tomorrow's session. Okay, then that's all for today's class. We'll meet tomorrow with the answer of these sessions, and from tomorrow onwards, because I feel all the reports which I had to take up, I had already taken up. From tomorrow, we'll be taking up a scheme, and for tomorrow's scheme, I guess it would be okay. I'll bring a surprise question for you all, and we'll see ki kitna aapko yaad hai. Jo bhi scheme hogi wo pehle hi discuss ho chuki hai, I guess. Yes, it is already been discussed. I'll take up that scheme only. Thank you and have a nice day. PM cares. Okay, Sumit, you are saying PM cares. Kal PM cares hi discuss karte hai. Thank you.